हेलो दोस्तों, मैं हूं दाऊद। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज में। दोस्तों, आज जानकारी लेंगे गिरलिंटस सिरप के बारे में। आप देख सकते हैं इस तरह के पैकिंग में आता है। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए बिना देरी किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, इस वीडियो में जानकारी लेंगे गिरलिंटस सिरप के कंपोजिशन क्या है, इसके यूज़ बेनिफिट क्या हैं, इसके प्राइस क्या हैं और इसके डोज साइड इफ़ेक्ट के बारे में सारी जानकारी लेंगे। दोस्तों, बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो देखें, जिससे सही जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, गिरलिंटस सिरप को एसटीपी फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो 100 ml के पैक में आता है, जिसका प्राइस आप देख सकते हैं 114 रुपये है। दोस्तों, यह सिरप आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी। दोस्तों, यह सिरप मई 2021 में मैन्युफैक्चरिंग किया गया है, जिसका एक्सपायरी डेट आप देख सकते हैं अप्रैल 2023 तक है। दोस्तों, इस सिरप को लेने से पहले एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्स्टा मेथोर्पेन 5 mg, ग्वाइफेनस 50 mg, क्लोरोफेरामीन 2.5 mg, अमोनियम क्लोराइड 60 mg ड्रग्स के कंटेंट मिले होते हैं। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके यूज़ और बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, इस सिरप का इस्तेमाल अगर आपको या आपके परिवार में किसी सदस्य को खांसी हो रहा हो तो आप इन कंडीशन में गिरलिंटस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा काम करता है। और दोस्तों, इस सिरप का इस्तेमाल सर्दी, खांसी, फ्लू, सामान्य जुखाम, सूखी खांसी, सांस की बीमारी, गीली आंखें, गले में खराश या गले में खुजली का होना, इन सभी कंडीशन में आप इस गिरलिंटस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस सिरप का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल खांसी जुखाम में यूज किया जाता है। दोस्तों, इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, आप इसे 2 से 3 दिनों तक इस्तेमाल करने पर आप बहुत ही बेहतर महसूस करेंगे। दोस्तों, यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके डोज के बारे में। दोस्तों, डोज की बात करें तो डोज पेशेंट के एज और वेट के कंडीशन के हिसाब से अलग अलग होता है। एडल्ट या बड़ों के लिए आप 5 ml से 10 ml दिन में सुबह शाम ले सकते हैं, या ज़्यादा खांसी हो रहा हो तो आप 3 बार ले सकते हैं। बच्चे इस सिरप का सेवन ना करें और सेवन करना है तो आप डॉक्टर की सलाह से कर सकते हैं। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर आपको इस सिरप से एलर्जी या ओवरडोज होने पर कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि मतली, उल्टी, शरीर पर लाल लाल चकत्ते का होना, पेट दर्द, चक्कर आना, कब्ज़, मुंह सूखना, गले का सूखना, नींद आना हो सकता है। ऐसी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल ना करें और तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये थी सारी जानकारी गिरलिंटस सिरप के बारे में। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं इसी तरह वीडियो लाता रहता हूँ। बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ।